तो मेरे भाई आज हम मैंने कुछ ब्रांड न्यू कार्ड्स तो भाई ये है कार हुडी वेन्यू इसकी प्राइस है 350 लिए खर्च 10 लाख। हाई राइडर वेरिएंट प्राइस इमेज कलर जे टोल टोसला पापा देखो ये टेस्ला है यानी वाइज में टेस्ला है एक तो या किया 24 यूरिया याकूट। चलिए अंदर चलते हैं कार के अंदर। थोड़े पैर लो ये इतना ससान देखो इसको तो ये तो हाँ पेड़ तो बैठ दो चल दबा देखिए कुछ कार है टेस्ला है टेस्ला ये टेस्ला है कर्व्ड मेटल बाइक के बाद अब तो टेस्ला साइबर भारत के खिते देखा गया जाने पूरी डिटेल्स। टेस्ला ने तोड़ा भारतीयों का दिल मिला मैं कहाँ था से लिया शुक्रिया लोगों का बुक के पैसे देखा क्या हाल दिया टोस्टला टेस्ला साइबर टिकट गुजरता पहुंचा सूरत के डायमंड बिजनेस समेन लबजी बदशाह ने दुबई परिस गए है से सही डिटेल्स हैं आप देख सकते हैं। मोदी की मुझे देखना है
गाइस ठीक है ये टेस्ला गाइस टेस्ला को देख रहे हैं ये देखते हैं किया कैसर गज किया काफ़ी बड़ी कार होती है इधर देखिए 16 किस कीमत संयुक्त आयाम 4540 मिलियन का बाई 1800 मिलियन के कनाडा पासाद 1000 मिलियन ऊंचाई बड़ा कैसा बैग सामान की मात्रा 260 लाख ये निम्नलिखित यह किया का वेरिएशन इसमें किया में काफ़ी लोग बैठ सकते हैं फैमिली कार एक किया है इसका एक कलर है चलते हैं 24 ध्रुवी इसकी वीडियो देखें हाँ Nope, it's not a new generation. This is simply a facelift model. And that means that the reasons bring it more up to speed with 2024. This is the deep dive of the new Hyundai Creta. I have to start things off with design because that's where a bulk of the changes are. You noticed on the bonnet, the lines are straighter, crisper, and it's got a lot more muscle. The front end, well, that's completely new. Now, I know a few of you might be a little bummed that we didn't get the Tucson-inspired pace that Indonesia gets, but I think I prefer this. I see hints of the Hyundai Palisade in it, and the straight elements just make the Creta look so much more boxy and so much more rugged. Interestingly, though, for Hyundai, absolutely no chrome. The grille that's got dark chrome elements and the skid plate, it's not bright silver, it's finished in gunmetal grey. Then there's so much going on with the lighting that I think that we noticed in the Verna practicality or the features list. In fact, the reasons to consider have gotten stronger because the features list is a lot lengthy. तो आपको याद आपको आज ये वीडियो पसंद आई होगी